8 बजे ना? बाकी फोटो पोस्ट कितना है? इस समय देखिए भारत सरकार के दूरदर्शन विभाग द्वारा सेल ब्रॉडकास्टिंग सिस्टम के माध्यम से भेजा गया एक नमूना परीक्षण संदेश है। कृपया इस संदेश पर ध्यान न दें क्योंकि इसमें आपकी ओर से किसी भी कार्रवाई की आवश्यकता नहीं है। यह संदेश राष्ट्रीय यह भारत सरकार के दूरसंचार विभाग द्वारा सेल ब्रॉडकास्टिंग सिस्टम के माध्यम से भेजा गया एक नमूना परीक्षण संदेश है। ये आप लोग के सबके मोबाइल पर आया होगा।